मध्य प्रदेश में कोर्डिफ कफ सिरप से 17 बच्चों की मौत के बाद पूरे देश में हड़कंप मच गया है। छत्तीसगढ़ शासन ने भी तात्कालिक एडवाइजरी जारी कर 2 वर्ष से कम उम्र के बच्चों को किसी प्रकार का कफ सिरप दिए जाने पर पूर्ण प्रतिबंध लगा दिया है। स्वास्थ्य विभाग ने साफ निर्देश दिए हैं कि 2 वर्ष से कम उम्र के बच्चों को किसी भी हालत में कफ सिरप न दिया जाए। डूंगरगढ़ के एसडीएम एम भार्गव ने बताया कि मेडिकल स्टोर्स में औचक जांच जारी है। कुछ दुकानों में शीशन कंपनी की अन्य दवाइयां मिली है, जिनको बिक्री पर भी रोक लगा दी गई है। लगातार निगरानी की जा रही है। किसी भी दुकान में प्रतिबंधित सिरप या संदिग्ध कंपनी की दवाइयां मिली तो सख्त कार्रवाई होगी। इसमें प्रशासन को कार्रवाई करनी चाहिए। मुख्य रूप से तो झोला छाप डॉक्टर इसका इस्तेमाल ज़्यादा कर रहे हैं, उन पे कार्रवाई आवश्यक है। जो मरीजों को रिफ़र करने का भी बहुत बड़ा एक रैकेट डॉक्टरों का यहाँ पे काम कर रहा है। अनावश्यक जांच, किसी भी मरीज़ का अनावश्यक जांच लिख देना, कमीशन के लिए 40-40, 50-50% कमीशन डॉक्टरों को मिल रहा है जांच की, उसमें वो लाल हो गए हैं। दूसरी तरफ कुछ दवाई दुकानदार हैं, वो बाहर से चिकित्सकों को बुला के अपने बगल में बिठा रहे हैं। उस तरीके का धंधा भी चल रहा है। ना तो वहाँ पे मरीजों की कोई सुरक्षा है, ना ही शासन के नियमों का पालन किया जा रहा है। उसके लिए पिट अलग से बनाना चाहिए, किंतु उसका कोई पालन नहीं कर रहे हैं। जनरली ऐसे जो चिकित्सक हैं, उनके पास निम्न वर्ग के लोग ही बहुतायत में जाते हैं, जिनकी संख्या बहुत अधिक है, और उनके साथ गड़बड़ होने पे वो कहाँ आवाज़ उठाएंगे। शासन प्रशासन इनके प्रति कोई ध्यान नहीं दे रहा है, और ऐसे चिकित्सक पैसे के बल पे रसूखदार बन बैठे हैं और राजनीतिक संरक्षण उन्हें मिल रहा है। जो मूल रूप से चिकित्सक हैं, शासकीय चिकित्सक हैं या एमबीबीएस डॉक्टर्स हैं, उनके घरों के सामने भी 4-4, 5-5 घंटे तक मरीजों की भीड़ लगी रहती है, और वे मरीजों को देखने में कतराते हैं, या यूँ कहें कि अपने कुछ खुद के काम करते रहते हैं, मरीज भटकते रहते हैं, और इसी कारण से जो मरीज हैं वो झोला छाप डॉक्टरों के पास जाते हैं। इसमें शासन को निश्चित रूप से त्वरित ढंग से कार्रवाई करनी चाहिए, तभी कुछ हो सकता है। नहीं तो कितना भी नियम पास कर लें, कितने भी शासन नए नए नियम निकाल दे, कुछ होना जाना नहीं। कफ सिरप बच्चों को, स्पेशली 2 साल के बच्चों को देने से अप्रत्याशित साइड इफ़ेक्ट हो सकता है। टेकीकार्डिया मतलब क्या है कि ये जो हार्ट का रेट है वो भयंकर बढ़ सकता है। दूसरी चीज़, इसमें डेक्सोमेथासोन रहता है, डेक्सोमेथासोन और कोडीन वगैरह मिला रहता है, वो बच्चों के लिए बहुत ज़्यादा साइड इफ़ेक्ट कर सकता है। ज़्यादा नींद आ सकती है, उससे बहुत ज़्यादा नींद आ सकती है, और कभी कभी सांस की तकलीफ हो सकती है। इसलिए बच्चों को बनते 2 साल के बच्चों को तो कम से कम ये इस टाइप की दवाइयाँ देना सख्त मना ही करना जरूरी है। सर, अभी भी देखने को मिल रहा है मार्केट में कफ सिरप तो चल ही रहा है, और कुछ जो डॉक्टर्स हैं वो प्रिकॉशन में बच्चों को लिख ही रहे हैं। कुछ तो क्या है कि कंपनियां भी आ रही है जो बच्चे जूनियर करके ऐसा लिख रहे हैं, पर जूनियर मीन्स 5 से 2 साल के बच्चे तक एक बार चला सकते हो, लेकिन बिलो 2 ईयर्स जो है उसको देना शायद सख्त ठीक नहीं है। वो बच्चे कभी कभी एकदम ड्राउजी हो जाते हैं, नींद आ जाती है बहुत जम के, या सांस चलने लग गई बच्चों को, निमोनिया हो, सिंपल खांसी की दवाई दे दी और बच्चा गया चला जाएगा। इस तरीके से इस टाइप 2 साल के बच्चों को स्पेशली डॉक्टर को दिखाएं, और डॉक्टर दिखा के ह्यूमिडिफिकेशन सबसे इम्पोर्टेंट है ना। और दूसरा क्या है, नेज़ल ड्रॉप आते हैं बच्चों के लिए, बच्चों का नेज़ल ड्रॉप, सिम्टोमेटिक ड्रॉप ऐसा आते हैं, इस टाइप से दवाई करना चाहिए। ज़्यादा सिरप वगैरह देना शायद उचित नहीं है मेरे हिसाब से।